10 ग्राम काली मिर्च और 15 ग्राम लौंग दोनों को तवे पर हल्का हल्का भून लीजिए और इनका चूर्ण बनाकर रख लीजिए। ऐसे लोग जिनको लगातार जुकाम बना रहता है, नाक से बराबर पानी बहता रहता है, जरा सा उन्हें बाहर जाते ही, सर्दी में जाते ही या गर्मी में जाते ही छींकें आने लग जाती हैं, धुआं लगते ही छींकें आने लग जाती हैं, कोई भी वो स्मेल या किसी प्रकार की फ्रेग्रेंस से उन्हें एलर्जी हो जाती है, तो ऐसे लोगों के लिए यह फॉर्मूला रामबाण है। दोस्तों, इसकी आधे ग्राम की मात्रा सुबह शाम शहद में मिला करके रोगी को चटा दें। ऐसा करने से 1 हफ्ते में ही रोगी को लाभ मिलना शुरू हो जाए। ऐसी और अधिक आयुर्वेद जानकारी के लिए हमारे पेज को फॉलो करें। थैंक यू।